तो गाइस देख सकते हैं हम लोग आज आए हुए हैं ये एचयू पैनल को देखने के लिए। तो इसमें से देख सकते हैं आप लोग कितनी आवाज़ आ रही है कॉन्ट्रैक्टर के अंदर से। क्यों आ रहे हैं? हाँ, इसका क्या रीज़न हो सकता है? ये कॉन्ट्रैक्टर के अंदर बहुत ज़्यादा साउंड आ रहे हैं। तो हम लोग ऐसे चेक करने के लिए आए थे इस पैनल में। एक किस चीज का है वो बताना चाहिए ना। ये है एक क्यों लगा मेन, हुआ है, क्या चल रहा है ये इससे? टोटल एसी एचयू कंट्रोल है, ठीक है, जितने भी एवरेज है। बट इसमें इतने साउंड आ रहे हैं ना, इसका क्या रीज़न है आप लोग बता सकते हैं कमेंट करके। अगर इलेक्ट्रीशियन, कॉल से इलेक्ट्रीशियन।